भारतीय रेलवे से बड़ी खबर, पैसेंजर्स के लिए नई अपडेट्स, आपकी जर्नी स्मूदर एंड स्मार्टर बनाएं। अब ट्रेन के डिपार्चर से 8 घंटे पहले चार्ट बनेगा, जो पहले सिर्फ 4 घंटे पहले बनता था। अगर आपकी ट्रेन सुबह 2 बजे से पहले है तो वह चार्ट रात 9 बजे ही बनेगा। इससे यात्रियों को यह फायदा है कि वेटिंग लिस्ट वाले पैसेंजर्स को कंफर्मेशन जल्दी मिलेगा, ताकि वह अपने ऑल्टरनेट प्लान्स टाइम से कर सकें। 1 जुलाई 2025 से सिर्फ वेरीफाइड यूजर्स ही तत्काल टिकट ऑनलाइन बुक कर सकेंगे, जिससे फेक बुकिंग कंट्रोल में रहेगी और जेन्युइन पैसेंजर्स को सही सुविधा मिलेगी। सिर्फ आपको अपना आधार या डिजिलॉकर आईडी, IRCTC ऐप या वेबसाइट से लिंक करना होगा। यह मैंडेटरी है। जुलाई के एंड तक OTP वेरिफिकेशन भी कंपलसरी हो जाएगा, इवन काउंटर बुकिंग्स पर भी। अब से तत्काल या नॉर्मल टिकट बुकिंग में फर्स्ट 30 मिनट्स ऑफ बुकिंग विंडो में एजेंट्स को एक्सेस नहीं मिलेगा, ताकि कॉमन पैसेंजर्स को फेयर चांस मिले। AI के साथ अब इंडियन रेलवे सिस्टम बन रहा है 5 times फास्टर एंड स्ट्रॉन्गर। जो पहले टिकट बुकिंग कैपेसिटी 32,000 पर मिनट थी, वो अब बढ़ गई है 1.5 लाख टिकट्स पर मिनट। जो पहले इंक्वायरी कैपेसिटी थी 4 लाख क्वेरीज पर मिनट, वो अब हुआ है 40 लाख क्वेरीज पर मिनट। So get ready. Indian Railways is going digital, faster and fairer, all for you. Remember, the world is waiting to be explored. और भी इंटरेस्टिंग जानकारी के लिए सब्सक्राइब टू क्यूब साइकिल। थैंक यू।